A privilege has been bestowed upon me to welcome our honorable dignitaries from CII's YI vertical. We are delighted with the presence of Confederation of Indian Industries YI's chairperson Shri Vivek Lodha and CII's YI's Yuva's chairperson Shri Atin Jain. It's my esteemed pleasure to introduce Shri Vivek Lodha, Director of VQ Ventures Private Limited. He is a second generation entrepreneur with an experience of more than 9 years and having a great business sense. A personality working in a diversified field and has expanded his hands in various business verticals like food processing, real estate, logistics, jewelry and mining, and also looking forward in other business sectors. He is an MBA from Thunderbird, the Garvin School of International Management with Finance and International Management specialization. He is also an engineer from IIT Bombay. Mr. Lodha is currently chairperson of YI Jaipur chapter and integral part of CII. VQ Ventures Private Limited, a real estate development company, was incorporated in the year 2011 and has successfully completed 4 projects in Jaipur. Currently, the company is working in 2 projects in Jaipur and looking for expansion in other cities also. Company has also started the mining and minerals product. VQ Logistics, a partnership firm, has been introduced in January, majorly running the business of purchase, sale and leasing of containers. He is also an entrepreneur, investor and mentor at JVS Food Private Limited, that is Flora of Foods, which is largest producer of cereal-based supplementary nutrition food across the country from various government and non-government as well as international organizations under their mass feeding programs. The firm has a joint venture with Madhya Pradesh State Agro and Gujarat Agro Department. The company has manufacturing facilities in Jaipur, Bhopal and Ahmedabad. The core purpose of feeding the underprivileged captures the spirit of what they are trying to achieve as business. Flora of Foods is registered with UNICEF and UNWFP, that is World Food Program, as a supplier of nutrition food. It is ISO certified firm with accolades from various Indian and international organizations. So, I hereby request Shri Lodha to nurture us with his experience and enlighten students with his words of wisdom. Thank you. Good. Good afternoon, guys. It took a bit of a formal setting. Okay. Should I come down or you're okay? क्या बताओ यार, टेक अ कॉल. सो मेरे हाथ में 2 रिमोट कंट्रोल है. आई डोंट नो व्हाट टू डू विद देम. ओके गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल गुड आफ्टरनून एवरीवन. आई एम ग्लैड यार, इतनी एनर्जी लंच के बाद मेरे में तो कभी भी नहीं होती थी. सो आई एम ग्लैड यू ऑल अप. Happy to see you up. So, first of all, let me just... So, you know what we are talking about today, right? क्या बात करने वाले हम? अरे यार, कोई भी बोल दो, मतलब... Startups, entrepreneurship. अच्छा, guys, so, startup and entrepreneurship. So, technically, ये जो startup word है ना, ये कितना पुराना है? किसी को मालूम है startup word कितना पुराना है? बहुत पुराना है. रियली? सो मैं जब कॉलेज में था, दिस इज 2003-04, मेरे को तो मालूम ही नहीं था स्टार्टअप जैसा कोई वर्ड होता है. देयर इज ओनली वन. मैं पीछे रहता हूं भाई. सो देयर इज ओनली वन वर्ड कॉल्ड एंटरप्रेन्योरशिप. सो दे गो हैंड इन हैंड. सो स्टार्टअप एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप एंटरप्रेन्योरशिप, दो चीजें, दे बोथ ऑफ देम गो हैंड इन हैंड. एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड कि दोनों में बहुत ज्यादा सिंक्रोनाइजेशन है. सो लेट मी जस्ट इंट्रोड्यूस माई सेल्फ. सो आई एम अ एंटरप्रेन्योर, आई एम अ स्टार्टअप इन्वेस्टर, आई एम एन एंजल इन्वेस्टर, आई एम अ मेंटर टू अ लॉट ऑफ कंपनीज. देन आई एम डायरेक्टर एट JVS Foods, जो प्रोफाइल आपने पढ़ा, थैंक यू वेरी मच. सो वी डू अ लॉट ऑफ फूड प्रोसेसिंग वर्क. And just to let you know that we also do a lot of innovation in our own field. So just to brief you about that, we've just come out with a product
which is going to be added to salt, and the salt will be double fortified salt. Salt के अंदर iron premix जो add होगा वो हम बनाएंगे. वो दुनिया में पहली बार कोई बनाएगा तो हम बनाएंगे. It's a joint venture between our company, Tata Trust, Bill and Melinda Gates Foundation, IDRC Canada. So it is a joint venture. So we also keep doing innovation. We have done R&D for American Graduate School. We have done it for a lot, Washington University. We have done it for a lot of schools. So innovation is what keeps us going. So that is why हमारे में अंदर भी हमेशा हम we are happy to do R&D. We are happy to, you know, keep working, keep looking for new ideas, avenues. And that is how I keep myself updated of things. Currently, I'm chair of Young Indians Jaipur. Young Indians is a youth wing of CII. CII is Confederation of Indian Industries. So, jitni bhi industries hain India mein, unka jo consortium hai, usko kehte hain CII. Aur uska jo youth wing hai, usko kehte hain YII. That's Young Indians. I have mentored more than 50 startups, and there are a lot of startups that are currently mentoring also. And there are probably invested in 15. In fact, there are 17, 18 startups that are actually invested in till now. Some of them have been very, very successful, but बहुत सारे failure भी हुए हैं. So it doesn't matter. But so the whole point I want to convey is I have been into this field for a very, very long time. When this startup word even did not exist, तब से I have been into it. College में हमारे एक entrepreneurship cell हुआ करता था. I was one of the core committee member of that. उस cell को start करने में या उसको implement करने में भी I had a big role. So that is where I got all my seeds of entrepreneurship from. And हम लोग मारवाड़ी हैं, वैसे भी यार entrepreneurship हमारे blood में होता है. So it's just in there. So what is a startup? You want to keep it interactive ना, one way रखना है क्या? Interactive रखना है? थोड़ा पीछे रहता हूँ, वो हल्ला करेगा नहीं तो. So what is a startup? So एक जना, let's hear it all. हाँ बोलो. Starting something new, एक point. दूसरा point innovative. Starting from scratch. Idea. किधर हो भाई? हाँ. Ideas. Sorry? Ideas. Ideas, good. Unique idea. That's important. Ideas and unique ideas. एक मिनट भाई. Passion. Good. That's one of the word I was looking for. Good. Implementing your thoughts. A business which is not existed before. Good. Solution of problem. That's very, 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 very important. That's a very good answer. Thank you. So, what we're talking about today is what is a startup? And this is my definition. ये books में हो जरूरी नहीं है, and ये सही हो ये भी जरूरी नहीं है. But this is how I see startup as, or this is how most of us investors see startup as. So it's a new entrepreneurial venture. आप लोगों ने किसी ने बोला भी था, it's a new venture, it's a new idea, it's a new. It's identifying an opportunity and developing highly innovative products or services around it. दो चीज हो सकती है, तो product बनेगा या service बनेगी. So identifying an opportunity, pause नहीं है वहां पे, and then building a product or a service around it. Do you get it? Clear है सबको? कुछ भी डाउट है, लेट्स कीप इट इंटरैक्टिव. जितना पूछना है पूछो, ये स्लाइड नहीं काम आएगी तो नहीं आएगी, डजंट मैटर. सो अपॉर्चुनिटी का क्या मीनिंग होता है? आई जस्ट वांट टू टेल यू अ स्मॉल स्टोरी. सो इसको यार थोड़ा धीरे कर दो ना, आई थिंक वैसे ही आवाज आ जाएगा. थोड़ा सा धीरे कर दो तो आई थिंक स्पीकर. आप मुझे बता दो कहाँ रहना है मुझे, यार मैं उतने एरिया में घूमूंगा. सो अपॉर्चुनिटी. So, Devadu Store, आवाज आ रही है? गुड. सो Devadu Store, उसके अंदर बहुत सारी मैनिक्विंस लगी हुई थी, बहुत सारी मैनिक्विंस लगी हुई थी. एक आदमी आया वहां, उसने देखा यार एक अजीब सी मैनिक्विन लगी हुई है, उसके ना सर है ना पैर है, कुछ भी नहीं है, ना सर है ना पैर है, बाल भी उल्टे, बाल चेहरे पे आए हुए हैं, पीछे से सिर्फ सर दिखाई दे रहा है. इमेजिन कितनी वियर्ड गंदी लुकिंग मैनिक्विन होगी यार, मतलब सर पैर कुछ नहीं और बाल भी आगे, भूत जैसा लग रहा है. सो दिस गाय वाज अ वेरी विजनरी. ही सेड यार कोई तो रीजन है कि इसने ये अभी भी लगा रखी है, नहीं तो कौन रखता है इसको? कम से कम हटा ही देगा, कचरे में डाल देगा, मतलब देयर इज अ रीजन व्हाई दिस थिंग इज हियर. सो पीपल आस्क्ड,
कि सर ये क्यों है, why is this here? उसने मालिक से जाकर के पूछा ये है क्या, तो बोला सर ये मेरी बहुत प्राइजली चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको मैं हटाता नहीं। उसने पूछा क्यों, तो कहता सर दिस सिंबलाइजेज अपॉर्चुनिटी। उसने कहा अपॉर्चुनिटी मतलब इसको देख करके तो देयर इज नो वे यू कैन थिंक ऑफ अपॉर्चुनिटी। तो सर उसने कहा कि इट इज वेरी सिंपल, अपॉर्चुनिटी जब होती है ना, वेन इट नॉक्स योर डोर, उसके सर मतलब उसके हाथ पैर कुछ नहीं होते अपॉर्चुनिटी के, आपको जस्ट उसको ग्रैप करना होता है, वो भागती नहीं है, दौड़ती नहीं है, हाथ पैर के बल नहीं चलती है, इट फ्लाइज, यू हैव टू ग्रैब इट, इट्स एन अपॉर्चुनिटी, जहां कहीं अपॉर्चुनिटी दिखे यू हैव टू ग्रैब इट। देखा ठीक है, उसके बाद बाल चेहरे पे आना क्या रही? फ्लिपकार्ट किसी ने भी सोचा है, केक वॉक थी तो नहीं थी, फ्लिपकार्ट इज अनादर बैचमेट ऑफ माइन फ्रॉम IIT दिल्ली, सो मतलब ईयर मेट ऑफ माइन फ्रॉम IIT दिल्ली, Amazon का मॉडल कॉपी किया, किताबें बेचता था, चर्च गेट पे जाता था, किताब खरीदता था, जिसका ऑर्डर आता था उसको जाकर के डिलीवर करता था, नंबर वन कंपनी ऑफ द कंट्री, नंबर वन स्टार्टअप ऑफ द कंट्री, खुद उठ उठ के चर्च गेट पे जाता था, ऑर्डर आता था, किताब खरीदता था, पैक करता था, पैक करके कुरियर को पोस्टल में डालता था, पोस्टल में डालकर पहुंचाता था, सो इट इज नॉट ईजी। और ये तो हम सक्सेस की बात करें, फेलियर्स तो अनलिमिटेड है। सो आई वॉज जस्ट स्पीकिंग टू योर कोऑर्डिनेटर, शी टोल्ड मी कि कोई है जो स्पा सलून की बुकिंग का आपके ही कॉलेज का कोई है, विकास, सो देयर इज अ कंपनी कॉल्ड Ziffy, now it's called Zooty, ZOOTY, that's the pioneer in this field, number one is this field, and I am an early stage investor in that company also, so that company is not doing well by the way, and there are a lot of mistakes they did, now it is easy for me to tell him ki kya mistake usne ki aur tum mat karna, but wo bahut aage hai, matlab by far ahead, so I can tell you, there are lot of things you learn from yourself and lot of things you learn from surrounding. Don't ignore them. Bahut important hai. Don't ignore them. It is very, very, very important. So, ab aap shayad clear ho gaya startup kya hai aur kya nahi hai. Everyone's clear? Yes, sir. Any questions? Just to keep you awake, yaar. Matlab, tum logo ko uthane ke liye kar raha hu main. Koi question hai kya? So, startup ke do point of view dekh liye humne kya hota hai और क्या नहीं होता है। सो दिस इज फ्रॉम अ पर्सपेक्टिव ऑफ अ पर्सन हु स्टार्टिंग इट अप। नाउ द थर्ड पर्सपेक्टिव इज हाउ यू कैन बिल्ड योर स्टार्टअप एंड बिकम एन एंटरप्रेन्योर। सो दिस इज एन इन्वेस्टर्स पर्सपेक्टिव। जब मैं किसी स्टार्टअप को देखता हूं तो मैं क्या देखता हूं, व्हाट डू आई सी इन अ स्टार्टअप इफ आई हैव टू इन्वेस्ट और व्हेन आई एम मेंटरिंग अ स्टार्टअप। आई गो टू अ लॉट ऑफ दीस फेस्ट, बहुत सारे विनर्स, बहुत फोकस, बहुत बढ़िया, अनबिलीवेबली ग्रेट बिजनेस प्लान होते हैं इनके पास, बहुत अच्छे बिजनेस प्लान है, एग्जीक्यूशन नहीं है। एग्जीक्यूशन किसी के पास है तो स्ट्रांग माइंड नहीं है कि मुझे ये फॉलो करना है, एंड आई बिलीव इन दिस आइडिया। सो आई विल गिव यू द एग्जांपल एज वी गो अहेड। सो सबसे पहले क्या करना होता है, व्हेन आई सी एन स्टार्टअप और स्टडी एन स्टार्टअप, आई वुड सी इज इट एनालाइजिंग अ पेन पॉइंट। पेन पॉइंट अपन ने क्लियर कर दिया था, ऐसा कोई पेन पॉइंट जो तकलीफ दे रहा हो, कोई तकलीफ है क्या हमारे सिस्टम में? सो लेट अस स्टॉप हियर। एंड तुम्हें, तुम लोगों को लगता है अभी सिस्टम में कोई तकलीफ है, कोई प्रॉब्लम है? सबको लगता है इट्स अ परफेक्ट वर्ल्ड? नो, गुड, चलो ये तो क्लियर है। प्रॉब्लम कहां है? डिस्कस कर लो, कोई बात नहीं, you can take 1 minute. Paperwork, that is a real pain point, you are absolutely right, but khali ek nahi hai pain point bhaiya, iske liye taali mat bajao, isne ye yahan ek hi answer nahi hai, yahan bahut sare answers ho sakte hain. Paperwork is a biggest pain point. Atin yahan pe baitha hai, he does a lot of insurance broking, he knows about it. मैं लोन लेता हूं जिंदगी में, मेरे को एक लोन लेना है तो मेरे को तीन बैंक में फाइल लगा लो, तीनों इतनी मोटी मोटी फाइल, तीनों में सेम पेपर, सेम आधार कार्ड, पैन कार्ड, रिटर्न, बैंक स्टेटमेंट, ये वो ये, पेपर वर्क इज मेजर। फिर वो सारा जाकर के इकट्ठा हो जाता है, डंप हो जाता है, उसको मैनेज करना, वो एक अलग पेन पॉइंट है। सो दो प्रॉब्लम है अभी तो, एक तो वो जो डेटा कंपाइलेशन की है, और वो जो आ गया उसको इकट्ठा करके कहां रखूं, कैसे रखूं, कहां रखूं,
इट इज अ प्रॉब्लम. और कोई प्रॉब्लम जो आप लोगों को लग, सॉरी, इन्वेस्टमेंट्स, यू राइट. सो इन्वेस्टमेंट मुझे कहां करना है, कैसे करना है, पैसा भी है मेरे पास, रेडियो पे एड भी आ रहा है, म्यूचुअल फंड सही है, कैसे करूं, क्या करूं, इट इज अ पेन पॉइंट, इट इज अ पेन पॉइंट. एंड सॉरी, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ वो, नहीं नहीं, आइडिया के लिए तो पेन पॉइंट, पेन पॉइंट नहीं ना, आइडिया तो खुद ही लाना पड़ता है ना, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके. इम्प्लीमेंटेशन ऑफ एन आइडिया अगर वो नहीं होगा तो फिर तो यार कोई भी कर लेगा ना, कोई भी कर लेगा ना. इफ इट इज नॉट ए प्रॉब्लम, एनीवन कैन डू इट. यू टेल मी यार कि यार ये स्टेयर सीधी नहीं है, अब ये तो कोई सीधा कर सकता है, चार में आठ दस ठेकेदार और दसों कह देंगे हाँ सर हम कर देंगे. सो इट्स नॉट अ प्रॉब्लम यार. एनीवन एल्स? सो वन गुड थिंग दैट तुम लोगों ने जो आइडेंटिफाई किया ना, आई कैन टेल यू देर इज अज अपॉर्चुनिटी इन द फिनटेक स्पेस एंड दैट इज दैट हैज बीन ग्रोइंग एंड अभी उसने अपना सिर्फ स्टार्ट देखा है, अपसाइड उसकी अभी अनलिमिटेड बाकी है. देर इज अज ह्यूज ह्यूज अपॉर्चुनिटी इन दैट स्पेस. सो दिस इज वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट, एनालाइजिंग द पेन पॉइंट, देन एनालाइजिंग द सोल्यूशन. कि हमने पेन पॉइंट तो आइडेंटिफाई कर लिया, सोल्यूशन क्या है उसका, क्यों, इज दैट इंपॉर्टेंट और नॉट. मैंने आइडेंटिफाई तो कर लिया, पेपर वर्क बहुत ज्यादा है, सोल्यूशन क्या है भाई. नो आई एम नॉट सेइंग कि तो मुझे सोल्यूशन अभी बताओ, आई एम जस्ट सेइंग सोल्यूशन होना जरूरी है ना. अगर सर दर्द है मैंने आइडेंटिफाई तो कर लिया और दवा लेना सोल्यूशन है, मैंने ये आइडेंटिफाई नहीं किया तो बेकार है, सरदर्द होता है, होता है, होता है, होता है, क्या करें, क्या करें, क्या करें, बेकार, वेस्ट. पैर में फ्रैक्चर हो गया, हो गया, हड्डी टूट गई, ये मालूम है, अब क्या करना है, सोल्यूशन नहीं है तो बेकार हो गया. सो एवरीथिंग हैज टू कम अप विद अ सोल्यूशन एंड देन उसके बाद जो सोल्यूशन है उसके अंदर, उस टीम के अंदर कितनी एनर्जी है, कितना कन्विक्शन है कि जो हम सोच रहे हैं, हम जो कह रहे हैं वो सही है और हमें उसी डायरेक्शन में भागना है. बहुत बार क्या होता है कि हम भागना शुरू करते हैं इधर राइट लेफ्ट, हमें बहुत कुछ दिखता है, हम रुक जाते हैं, ये भी अट्रैक्टिव, ये भी अट्रैक्टिव, ये ले लो, ये ले लो, वो आइडिया तो भूल ही गए हम. सो इमेजिन ओला वाले उस दिन रुक सकते थे जिस दिन मेरू वाले तोड़ने आए उनके यहां, शायद उनको कुछ पैसे भी ऑफर कर जाते, खत्म हो जाता. तो ये इतना बड़ा डिसरप्शन जो आज हमारे फोन पे हो पाता क्या, वुड दैट एवर हैपन. सो दे हैड बिलीव इन देयर आइडिया कि हम कर लेंगे और हम करके we will be able to create a magic which no one else has ever done it. Do you guys agree with me? Yes, sir. And then viability as a business model. So, Flipkart or Ola or Snapdeal or inka time gaya. You cannot be a loss-making thing now. And then think ki bhai hamara business chal jayega. Operationally, hame profitable hona chahiye. भाई जैसे मैंने ये चार रुपए की खरीदी, मैं बेच रहा हूं पांच रुपए में, कम से कम जो मेरा आदमी खरीद के ला रहा है और जो मेरा बेच रहा है वो कॉस्ट कवर हो जाए. मेरे पीछे के कॉल सेंटर की कवर हो रही है नहीं हो रही, डजंट मैटर. ऑफिस के एडमिन एक्सपेंसेस कवर हो रहे हैं नहीं हो रहे, डजंट मैटर. लेकिन मैं इस यूनिट को जो खरीद के लाया हूं मैं प्रॉफिट में बेच पा रहा हूं, चार रुपए में लाया हूं, तीन रुपए बीस पैसे में दे रहा हूं, देन इट इज अ प्योर मनी गेम, देर इज नो रॉकेट साइंस टू इट. What Flipkart is now, what Paytm is now, what Snapdeal is now is only money game. जिसके पास जितना पैसा है लगाते जाओ, जितना पैसा है लगाते जाओ, तब तक चल रहा है. और कस्टमर की जीरो लॉयल्टी, आई एम टेलिंग यू. मुझे अगर कुछ भी खरीदना है ना, इफ आई हैव टू बाय अ फोन, आई विल चेक ऑल दी वेबसाइट्स, आई विल चेक Paytm also, आई विल चेक Flipkart also, आई चेक Snapdeal also, आई चेक टाटा क्लिक also, चार पांच सारी देख ली मैंने, जो सस्ता मिला मैंने वहां से ले लिया. In fact, there are sites which compare it and give it to me. PriceRaja.com या कोई भी मैं जाऊंगा, CompareMobile.com, 91Mobile.com, सब compare करके दे देंगे मुझे. क्या हो गया भाई? Voice is cracking? सुनाई दे रहा है आपको? थोड़ा टूटा फूटा दे रहा है, लेकिन दे रहा है ना? चेक कर ले यार, कुछ करना है तो. Okay. So guys, simple. The only simple thing that I can tell you is कि इनकी कोई लॉयल्टी नहीं है. सो आपके पास बिजनेस होना चाहिए. सो दे आर बेसिकली, सो वेर एवर आई गो
भैया 1 2 1 2 हेलो हेलो ओके आई एम ऑडिबल ग्रेट सो नहीं ठीक है आने तो आवाज अब टूटी फूटी आ रही है कोई बात नहीं सो लेट्स जस्ट आई कीप टेलिंग पीपल देर ओनली टू टाइप ऑफ बिजनेसेस वन इज अ धंधा बिजनेस जो हम रोज करते हैं इट्स आर बिजनेस 2 रुपए में खरीदा 2.25 में बेचा 2 में खरीदा 2.25 में 5 में खरीदा 6 में बेचा वन इज अ पंगा बिजनेस वेर यू डिसरप्ट समवन्स एग्जिस्टिंग डोमेन किसी का अपनी कंफर्ट जोन में वहां बैठा हुआ और आप घुस गए और उसका सारा कंफर्ट खराब कर दिया बिजनेस सेम है डिसरप्ट कर दिया हमने थैंक यू कितना कंफर्ट जोन में एयरटेल बैठा था 15,000-20,000 करोड़ के सालाना प्रॉफिट्स थे उसके 15,000 करोड़ के जियो फिनिश खत्म अब वो कितनी भी कंप्लेन कर ले इट डजंट मैटर फॉर अ कस्टमर जियो इज द बेस्ट और रिलायंस ने पहली बार नहीं किया ये पहले भी यही किया था जब टेलीकॉम में आया था दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम दिस इज हैपेंड एंड आई कैन टेल यू दिस इज जस्ट टिप ऑफ द आइसबर्ग यू हैव नो आइडिया ये आगे क्या करने वाला है I can only vision it. They have plans ready. Mukesh Ambani is very visionary. He knows ye oil wala business does not have too much life. Oil is not the thing of the future. Oil is only cash cow for me for next 5 years, 7 years, 10 years, maximum over. He will disrupt every existing space that you think is doing well, including Ola Uber. Mark my words, including Ola Uber, ये space भी disrupt कर देगा. So, including Paytm, including any of your Flipkarts. So, आज हम नहीं समझ पा रहे हैं वो, but this is happening as we are talking, this is happening. Jio wallet is the second most used wallet now. हम शायद use भी नहीं करते. वो वहां पहुंच गया जहां कोई नहीं पहुंच सकता था. उसने internet उसको दे दिया जिसने कभी सोचा भी नहीं था internet का आई क्या होता है. वहां पहुंच गया और किस स्पीड से पहुंचा 2 साल पहले अगर मैं कहता हर गांव गांव में फ्री इंटरनेट होगा कोई बिलीव करता मुझको बिलीव ही नहीं करता फ्री इंटरनेट फोन पे जब चाहो जहां चाहो जैसे चाहो 4G पे कुछ भी देख लो मूवी देख लो ऐप डाउनलोड कर लो कुछ भी कर लो पॉसिबल था क्या नो वन वुड एवर अग्री सो आई एम टेलिंग यू ही इज गोइंग टू डिसरप्ट इट अगेन एंड दिस डिसरप्शन विल क्रिएट एन अपॉर्चुनिटी फॉर अ लॉट ऑफ पीपल People like Paytm, people like Flipkart, people like Ola will be affected. But a lot of people will get opportunities. So I'm just telling you this is going to happen. So then coming back to the startup from an investor's perspective. So can it scale and give me an exit? क्या मुझे वो exit दे सकता है? भैया मैं तो इसमें पैसा लगा रहा हूँ. ये बड़ा होकर के क्या मुझे एग्जिट दे पाएगा या नहीं दे पाएगा सो आई हैव टू लुक एन इन्वेस्टर विल ऑलवेज लुक फॉर एन एग्जिट देर इज नो इन्वेस्टर इन द वर्ल्ड हु विल से कि पैसे लेते रहो लेते रहो लेते रहो सो मेरे को एग्जिट मिलेगा या नहीं मिलेगा सो सबको चाहिए होता है यार बिजनेस में आवाज आ रहा है या बेकार है आ रहा है चलो सो मेरे को एग्जिट मिलेगा या नहीं मिलेगा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एन आइडिया सॉल्विंग द बिग एंड रियल पेन पॉइंट गुड टीम हाई एनर्जी कन्विक्शन फाइनेंशियली वायबल बिजनेस सक्सेसफुल एग्जिट फॉर एन इन्वेस्टर दिस इज द की मंत्रा एनी वेंचर कैपिटलिस्ट वुड बी लुकिंग फॉर हर आदमी को ये चाहिए ही चाहिए आइडिया में दम उसकी एग्जीक्यूटिंग टीम में दम आइडिया वीक भी हो लेकिन टीम एग्जीक्यूट करने वाली सॉलिड हो तो भी दे गो अहेड विद द आइडिया एंड देन इज इट प्रॉफिटेबल एंड देन विल इट बी एबल टू गिव मी एन एग्जिट एग्जिट कुड बी टू वेज आईपीओ और अ बॉट आउट इट डजंट मैटर ठीक है सो एग्जिट जब मैं सोच रहा हूं तब मैं रेवेन्यू का नहीं सोच रहा हूं कि मेरी प्रॉफिटेबल होगी या नहीं आई डोंट केयर सबको मालूम है ना व्हाट्सएप के बारे में कोई ऐसा है जो व्हाट्सएप को नहीं जानता जानते हो सो ग्रेट सो व्हाट्सएप का रेवेन्यू सोर्स क्या था कुछ भी था क्या आपने मेरे को मैसेज भेजा ना मेरे पैसे लग रहे हैं ना इसके पैसे लग रहे हैं ना ऑपरेटर के पैसे लग रहे हैं
कितना बिजनेस आ जाएगा यार डाउनलोड से, तो वन टाइम कॉस्ट है. हाँ, सो देयर वाज नो बिजनेस मॉडल बाय द वे. जब व्हाट्सएप बना देयर वाज नो बिजनेस मॉडल. इट वाज ओनली अ मैसेजिंग सर्विस. इट इंटेंडेड टू डिसरप्ट द एग्जिस्टिंग SMS सर्विस एंड अ थिंग कॉल्ड BBM. दोनों चीज को क्लियर कर दिया उसने एंड देयर ऑल गॉन, कंप्लीटली गॉन. एंड देन एक सो दैट कंपनी यू नो ना व्हाट्सएप कितने रुपए में बिकी थी, 55 बिलियन डॉलर्स. सो इट्स अनबिलीवेबल वैल्यूएशन यार, मतलब पागलपना है. फेसबुक ने इस वैल्यूएशन में खरीद लिया. आई हैव सो मेनी स्टोरीज लाइक दिस, आई कैन टेल यू, दे विल टेक योर माइंड ऑफ. नो रेवेन्यू कंपनी फेसबुक ने खरीदी, फेसबुक को क्या फायदा मिलेगा? किसी ने सोचा फेसबुक को क्या फायदा मिलेगा? बताओ बताओ क्या फायदा व्हाट्सएप खरीदने का फेसबुक को? रेवेन्यू नहीं है, कोई फायदा नहीं है, यूजर बेस. तो क्या फायदा? यूजर बेस तो फेसबुक के पास भी बहुत है. तो उससे क्या फर्क पड़ा फेसबुक को? फेसबुक का कॉम्पिटिटर, फेसबुक तो कभी भी मैसेजिंग सर्विस नहीं था. नहीं, जिसके पास व्हाट्सएप और फेसबुक दोनों अलग अलग चीज है ना. मतलब आप बोलो फोन के यूजर्स खत्म हो गए क्योंकि मैसेजेस के ज्यादा हैं, डिडंट मेक अ डिफरेंस. नहीं मतलब लॉजिकली एम आई साउंडिंग करेक्ट कि जिसके पास फोन है और SMS सर्विस भी है तो आप एक और फोन वाले, फोन के कारण SMS के यूजर्स कम हो गए. जिसके पास है वो दोनों है, जितना है वो यूज करता है उतना ही करता है. Why do you think it bought WhatsApp? कस्टमर इंफॉर्मेशन, वन थिंग, वेरी गुड. कितने लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं, कितनी इंफॉर्मेशन इधर से उधर ट्रांसफर हो रही है. एंड फेसबुक का बिगेस्ट रेवेन्यू इज एडवर्टीजमेंट्स. सो यू डू व्हाट्सएप अबाउट सर्टेन थिंग्स, एक दूसरे से बात करो किसी सर्टेन टॉपिक्स पे, देखोगे अपनी फेसबुक फीड में वो चलना चालू हो गया. यू टॉक अबाउट हॉलीडेज ऑन योर व्हाट्सएप, आपको वो उसके ऐड दिखाने लग जाएगा फेसबुक में. एंड इट कुड बी अ बिग कॉम्पिटिशन टू फेसबुक बिकॉज यूजर इतना सैवी हो गया था व्हाट्सएप के. अगर व्हाट्सएप कोई भी सोशल पोर्टल ले आता, देर आर चांसेस फेसबुक की मोनोपोली डाइल्यूट हो जाती. आई एम नॉट सेइंग हो जाती, बट देर वर चांसेस की हो जाती. सो दिस इज वॉट हाउ एन इन्वेस्टर विल लुक एट इट. सो लेट्स टॉक अबाउट सम रियल टाइम स्टोरीज. अभी तक भी हम रियल टाइम स्टोरीज की बात कर रहे थे, बट आई डिड नॉट हैव दोज इन माइंड व्हेन आई केम हियर. मैंने तो दो ही रियल टाइम स्टोरी सोची थी, बट आई थिंक हम तो ज्यादा ही कवर कर चुके. सो दिस इज माइकल जॉर्डन. सो these stories I planned because they're not the fancy startup world stories. Michael Jordan was born in 1963 in a place called Brooklyn in slums. Brooklyn hai New York ka ek part, wahan slums jahan bahut sare kaale log rehte hain, us area mein wo born hua tha. Bahut sare chote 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 makan slums jise kehte hain wahan pe. So uske pitaji ne one day, poor family, char bhai, वेरी टफ लाइफ. उसके पिताजी ने उसको एक वन पीस ऑफ टी शर्ट टाइप एक दी एंड टोल्ड हिम, व्हाट डू यू थिंक दिस इज वर्थ? तो उसने कहा, डैड मे बी $1. तो उसने कहा कि ओके, ट्राई एंड सेल इट फॉर $2. उसने कहा रियली? उसने कहा हाँ. उसने उसको लिया, ही वॉश्ड इट, उसको धोया, साफ सुथरा किया. आयरन नहीं थी उसके पास, जा करके धूप में रखा, फिर एक टाइट चीज के नीचे दबाया, ढंग से फोल्ड किया, फोल्ड करके ले जा करके मेट्रो स्टेशन पे गया. ही स्टेड देयर फॉर 6 hours एंड सोल्ड इट फॉर $2. ही वाज वेरी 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 हैप्पी, बहुत खुश था कि मैंने गजब कर दिया. 5, 10 दिन, 15 दिन डेली उसने अब ये रूटीन बना लिया. ही वुड टेक अ डर्टी शर्ट टी शर्ट फ्रॉम एनीवेयर एंड जस्ट वॉश इट एंड गेट $1. सो दिस वाज रियल हेल्प टू हिज पेरेंट्स. 10 दिन बाद उसके पिताजी आए, Do you have a way of selling this for $20? My dad, really, ek ka do banaya, was that not enough? Isn't this tough? It's very, very tough. But dad said, okay, try it. He took the challenge. Same thing, dhoya, press kiya. Uski cousin thi, she was an artist, she was a painter.
उसने क्या किया, उसके ऊपर मिक्की डोनाल्ड का एक फोटो पेंट करवा लिया और स्टिच करवा लिया. इनफैक्ट नाउ ही न्यू, ही वेंट टू आउटसाइड अ रिच बॉय स्कूल, वहां जाकर के वो उसको बेचने लगा. तो वहां पे एक 10 साल के बच्चे को उठाने लेने के लिए उसका एक गार्जियन आया था. ही लव्ड इट, ही बॉट इट फॉर $20, उसको $5 टिप भी दे दी. सो नाउ व्हाट ही थॉट दैट $1 थिंग इज नाउ वर्थ $25. That same thing that he thought was $1 is now $25. He was very happy. एक दो दिन, चार दिन, पांच दिन बाद डैड ने उसको बोला, Now can you make this same thing for $2,000? What would he do? Or what would you do? You went to a celebrity, you got a sign and he sold it again. Perfect. That's right. उसने उसको धोया, he washed it. Cleaned it properly, ध्यान से धो धोआ करके. There was a premiere of Charlie's Angel and there was this actress called Forward or something like that. He went across the security, was जबरदस्ती उसके पास जाकर के autograph, और he finally got an autograph from her. उसने सोचा ये such a small guy, इसको दे देती हूँ. लेकर के he was very happy. He went out, he said a t-shirt, $200, finally that was auctioned for $1,200. So a thing which was $1 is now $1,200. So raat ko jab wo so raha tha, he has immense satisfaction with him. He was sleeping with his father. So his father asked him, what did you learn from all this? He said, where there is a will, there is a way. His father said, that is true. But more importantly, if you believe in something, if you believe you can do something, you will be able to do it. If you have a strong belief that you are going to do it, you will do it. तुमने वो शाहरुख खान का डायलॉग सुना ना, अगर दिल से किसी चीज को चाहो, absolutely true. That is absolutely, absolutely 1000% true. Effort करके देखना, आज से try करके देख लेना. कुछ करना चाहते हो, कुछ चाह रहे हो, मन से चाह रहे हो, 21 दिन तक सुबह उठ करके वो कोशिश करके देखना, चाह करके देखना. 22nd डे यू विल गेट द सेम रिजल्ट. यू कैन प्रॉब्ली गेट इट फास्टर. एंड देन यू हैव टू वर्क टुवर्ड्स इट. यू कैन नॉट ओनली थिंक अबाउट इट, बट यू हैव टू वर्क टुवर्ड्स इट ऑल्सो. यू विल गेट द रिजल्ट एंड दिस विल हैपन एंड दिस हैज हैपेंड इन हिस्ट्री. सो दिस इज जस्ट वन ऑफ देम. द अदर थिंग इज, सो दिस इज अ वेरी ओल्ड स्टोरी. सो पुराने जमाने में क्या हुआ था, देयर वाज दिस एमबीए कॉलेज लाइक योर कॉलेज एंड एवरीवन वाज आस्क्ड टू कम अप विद अ बिजनेस प्लान, अ न्यू आइडिया, इनोवेटिव आइडिया. अपना नया आइडिया दो, इनोवेटिव आइडिया दो एंड लेट्स सी हु विंस. सो देयर वाज दिस गाय हु केम आउट विद एन आइडिया कि सर ये जो पोस्टल सर्विसेज है ना, इट टेक्स 3 days, 4 days, समटाइम्स 7 days एंड दे चार्ज $1. आई विल इंट्रोड्यूस अ सर्विस विच विल रीच इन नेक्स्ट 24 hours टू 48 hours मैक्सिमम एंड आई विल चार्ज 7x, 5x, 6x, 7x. द प्रोफेसर थॉट दिस गाय वॉज क्रेजी, एकदम बेवकूफ है. कितनी बेवकूफी की बातें करती, ही गॉट अ सी ग्रेड इन इट. दैट पर्सन डिड नॉट स्टॉप टू बिलीव इन हिज आइडिया, ही वर्क टूवर्ड्स इट. डू यू नो विच कंपनी इज दैट टूडे? फेडएक्स. इट्स कॉल्ड फेडएक्स. सो यू हैव टू बिलीव इन योर आइडिया. अगर तुम्हारे अंदर बिलीव नहीं है, तुम्हारे अंदर कन्विक्शन नहीं है, तुम्हारे अंदर पैशन नहीं, देर इज नो वे इट विल सक्सीड. तुम्हारे मन में डाउट है, वो चांस ही नहीं है कि यू विल बी सक्सेसफुल. देर इज नो वे इट कैन सक्सीड. नो नो वे व्हाटसोएवर. इन दिस एरा वेयर देर आर सो मेनी डिसरप्शंस हैपनिंग, देर इज बाउंड टू बी अ डिसरप्शन विच विल टेक योर जॉब अवे. 100% होगा. तुम जो नेक्स्ट साल, 2 साल, 4 साल, 5 साल में कर रहे हो, एनी फील्ड यू टेल मी, आई कैन टेल यू कि अब ये होने वाला है. इसमें मुझे नहीं मालूम कौन करेगा, कैसे करेगा, क्या करेगा, बट दैट विल हैपन. विल शो यू फ्यू एग्जाम्पल व्हाट डिसरप्शन इज. कैन यू गिव मी एन फ्यू एग्जाम्पल व्हाट डिसरप्शन इज? ओला हमने एक देखा, और जियो, ओयो रूम्स. क्या था डिसरप्शन ओयो रूम्स? सॉरी, तो ओयो ने क्या किया इसमें? वो ट्रैवल एजेंट तो थे ही ना,
हाँ आई अंडरस्टैंड, बट वो तो मैं ट्रैवल एजेंट से भी कर सकता था. इनफैक्ट मेक माई ट्रिप भी आ चुका था, ओयो नहीं था जब. Hotels.com भी था, एक्सपीडिया भी था. डिस्काउंट इज अ मनी गेम. डिस्काउंट को तो डिस्काउंटिंग कर दो यार, वो तो कोई भी कर देगा. जोरूम भी आया, सब आया, सबने किया. डिस्काउंट इज अ मनी गेम. मनी गेम के सहारे तो तुम कुछ नहीं कर सकते. नो आई कैन टेल यू व्हाट. हाँ, सो दे डिड ओयो वेरिफिकेशन. शुरू में बहुत प्रॉब्लम थी. रितेश से व्हेन आई स्पीक टू रितेश, रितेश ने मुझे बताया शुरू में मैं बुक करने जाता था, बुकिंग होती थी, मैं जाकर के वहां पेस्ट ब्रश वगैरह रूम में रख करके आता था, जैसे ही मुझे पता लगता था मेरे वहां की बुकिंग आई है. सो इट वॉज नॉट ईजी. सो देर आर फ्यू स्टोरीज दैट यू लुक. सो लाइक उबर, इट इज द वर्ल्ड लार्जेस्ट टैक्सी कंपनी. जीरो इन्वेंट्री, कोई टैक्सी नहीं है उनके पास, एक भी गाड़ी नहीं है खुद की. Airbnb और ओयो फॉर दैट मैटर, जीरो इन्वेंट्री, कुछ भी नहीं है मेरा. आई एम बिगेस्ट इन द कंट्री, आई एम बिगेस्ट इन द वर्ल्ड. इन फैक्ट फेसबुक सबसे पॉपुलर सोशल मीडिया, जीरो कंटेंट क्रिएशन. फेसबुक कुछ भी कंटेंट क्रिएट नहीं करता, लोग डालते हैं वहां पे. इंस्टाग्राम और पिंटरेस्ट, कोई फोटो नहीं है उनकी खुद की. सो देर इज अ ह्यूज डिसरप्शन हैपनिंग. नेटफ्लिक्स कुछ मूवी नहीं बनाते हैं, कुछ भी सीरियल नहीं बनाते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं. अलीबाबा, अमेजॉन, जीरो इन्वेंट्री, कुछ भी नहीं है खुद का. एंड दे आर द वर्ल्ड लीडर. इतना जबरदस्त डिसरप्शन. एंड फॉरगेट दैट, इन एनी फील्ड एंड एवरी फील्ड वी आर टॉकिंग अबाउट, देर बी अ ह्यूज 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 डिसरप्शन. And it'll be unbelievable. तुम्हें मालूम ही नहीं पड़ेगा तुम्हारी जॉब्स कहां चली गई. So I'll give you an example. इंडिया में लगभग 5-6 लाख ब्रांचेज है बैंक की. 5-6 साल में कितनी ब्रांचेज हो जाएंगी? हर साल ग्रो हो रही है, कितनी हो जाएंगी? 8 lakhs. Anyone else? Number बोलना है यार. And remember we are talking about disruption. 3 lakhs. 2 लैक्स. मतलब why are you saying this? कोई बेस है तुम्हारा? Why are you saying it? नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ा. वो तो आज भी है मेरे पास. नेट बैंकिंग आज भी है मेरे पास, मोबाइल बैंकिंग आज भी है मेरे पास. आई कैन यूज इट नाउ, आई कैन डू अ ट्रांजेक्शन सिटिंग हियर. वॉट इज द डिफरेंस? मतलब एम आई सेइंग एनीथिंग दैट्स रॉन्ग? आज नहीं कर सकता क्या मैं नेट बैंकिंग? आज मोबाइल बैंकिंग नहीं कर सकता क्या? अभी बैठे बैठे मैं यहां पेमेंट नहीं कर सकता? सिंपल यार. सो दिस इज नॉट मी सेइंग, दिस इज प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया सेइंग विद इन 5 years देयर विल बी लेस देन 1 lakh ब्रांचेस. देयर विल बी अ लॉट ऑफ पीपल विदाउट जॉब्स. आई एम नॉट सेइंग दिस. एंड व्हाट टेक्नोलॉजी इज गोइंग टू डिसरप्ट दिस? A technology that you probably all of you sitting here know about. Bitcoin. Not Bitcoin. Bitcoin is no technology. AI. वो तो अभी भी है यार. ब्रांच कम करने की क्या जरूरत है उसमें? AI. लेकिन AI क्या कर लेगी? मतलब मैं बैंक में जाऊंगा, मेरे को विड्रॉ करना है तो टेलर चाहिए तो चाहिए. UPI is a part of it, but UPI is not a complete solution. UPI जैसी चीजें तो अभी भी है ना. UPI ने चीजें फास्ट कर दी, but UPI तो अभी भी, मतलब आज मैं एक बैंक का ICICI का बैंक डालता हूँ का चेक HDFC में डालता हूँ, 2 दिन बाद क्लियर हो जाता है. UPI से चलो 1 दिन में क्लियर हो जाएगा, 2 दिन में क्लियर हो जाएगा. यूनिफाइड इंटरफेस आ गया मेरे पास, उसके थ्रू चला जाएगा.
But why will it get disrupted? The technology of blockchain. Blockchain वो technology है जिसके ऊपर Bitcoin is working right now. A blockchain is a technology. It is a chain where servers are there which tracks every transaction. So जो paper की हम इतनी बड़ी problem कह रहे थे वो भी खत्म हो जाएगी. Everything is tracked. Blockchain is a technology जिसके अंदर even I have done a transaction, I cannot change it. जिसके यहां software चल रहा है वो चाह के भी नहीं change कर सकता. Bitcoin अगर तुमने मुझे दिया and it is in my wallet and I have forgotten the password of blockchain, there is no one on this earth who can revive that Bitcoin for me. कोई भी नहीं है. For God forbid मुझे आज कुछ हो जाता है, मेरे Bitcoin कोई दुनिया का आदमी यूज नहीं कर सकता. जिसने बिटकॉइन क्रिएट किया वो भी नहीं कर सकता, जिसने ब्लॉकचेन क्रिएट की वो भी नहीं कर सकता. दे विल कंप्लीटली डिसरप्ट. टॉक अबाउट मेडिकल साइंसेस. इतने सारे हॉस्पिटल्स, इतने सारे ये, इतनी सारी बीमारियां, दे आर ऑल गोइंग टू बी डिसरप्टेड. तुमने स्टेम सेल का कॉन्सेप्ट सुना है? बेबी कॉर्ड को प्रिजर्व करके स्टेम सेल बनाते थे. गॉन आर दोज डेज. अब पैरों में से निकालते हैं, उसमें से स्टेम सेल बनाते हैं, सेव करते हैं. बीमारियों पर रिसर्च चल रही है. And within few years, 3, 4, 5 years, I'm talking about, मैं 20 साल आगे की बात नहीं कर रहा हूं. You will see all these bimaris going off. There will be a solution with the help of stem cell. You talk to me about any field, I'll tell you क्या disruption होगा. All. Wherever cancer क्या होता है? What is cancer? अगर आप कैंसर के बारे में कह रहे हो, व्हाट इज कैंसर? इट इज नॉट समथिंग दैट, मैं डॉक्टर नहीं हूं, इट इज ओनली, फॉर ऑल आई नो, इट इज अ मल्टीप्लीकेशन ऑफ बैड सेल्स एट अ रेट मोर देन गुड सेल्स. गुड सेल्स बनती है बनती है, हर बार मल्टीप्लाई हो रही है हो रही है हो रही है, डिकम्पोज हो रही है हो रही है हो रही है. बैड सेल्स भी मल्टीप्लाई ज्यादा तेजी से हो रही है, वो डिके करती जा रही है करती जा रही है करती जा रही. मुझे वो सिस्टम ही तो रोकना है. दिस इज ऑल आई नीड टू डू. इससे ज्यादा क्या करना है मुझे? दिस इज ऑल आई नीड टू डू. टेक्नोलॉजी विल डू इट. So there will be a disruption. I am telling you here, there will be a disruption. Be ready for it. Keep reading, keep knowing about things. So talk to me about any field. And it is not that ki main bolunga to hoga, main nahi bolunga to bhi hoga, mujhe nahi pata to bhi hoga, mujhe pata hai to bhi hoga. And I will not be able to do anything about it. Any field, your infotainment, matlab aaj tak kisi ne 95-98 में किसी ने सोचा था क्या कि नोकिया, इनफैक्ट 98 नहीं, मे बी इट्स प्रॉब्ली अर्ली 2008-9 कि नोकिया खत्म हो जाएगा? नो वन थॉट. ब्लैकबेरी इज नो मोर, ब्लैकबेरी इज ऑलमोस्ट डेड. आज टुडे एज वी आर टॉकिंग, कैन यू एवर इमेजिन 3 साल बाद एप्पल ही नहीं रहेगा? 3 साल बाद देयर विल बी नो एप्पल्स. Can you imagine that? आज मैं कहूंगा that it will sound stupid. The world's biggest company is going to go. It might sound stupid. They will go if they stop innovating. They will be the next BlackBerry. You stop innovating. And they have proven it. They have started innovating. Apple का design change हो गया है. किसी ने जिंदगी में सोचा था Apple अपना design change करेगा? No one ever thought. Apple had to do it. नए एप्पल एक्स में और या 10 जो भी कहते हैं उसमें देयर आर मेजर प्रॉब्लम्स. हीट हो जाता है, डायलिंग इश्यूज हैं, हैंग हो जाता है, जो एप्पल में कभी भी नहीं थी. देयर वर नॉर्मल एप्पल, एप्पल कभी हैंग नहीं होता था, सॉफ्टवेयर कभी हैंग नहीं होता था, किसी ने नहीं सुना. नया एप्पल हो जाता, कभी हीट नहीं होता था, ये हो जाता है. बट दे हैव टू इनोवेट, दे हैव टू कम अप विद न्यू थिंग्स. जो भी इनोवेट करना छोड़ देगा दे विल फेल टू एग्जिस्ट. एंड दैट इज हैपनिंग. Do you know which company sells the maximum number of cameras? Kodak. Or? Canon. Nikon. Sony. I'm sorry, but tum sabke answer galat hai yaar. It is Samsung or an Apple. They sell the maximum number of cameras. Their phones are a camera. We don't need a camera anymore. बड़े बड़े होर्डिंग लगे हैं, शॉर्ट ऑन आईफोन एक्स, शॉर्ट ऑन आईफोन 6X, शॉर्ट ऑन आईफोन 7.
Sorry, camera days are over. You don't innovate, you fail to exist. Be it anyone, it could be me, it could be you, it could be anyone. So you have to remember this. So these are few things that I had in mind. So it's a Uber case study. I'm just putting this across because just to tell you, Uber is world's most priciest company, $11.5 billion. 18 rounds of funding, 87 investors, valued at $68 billion. And just to show you the city-wise expansion, I don't think it's very clear, but just to tell you, 2008 mein start hui thi, 2012 tak dekho, uske andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6-7 cities is all it took. They have to prove their model. Apne model ko banaya, idea validate kiya. They had to do it. If they don't do it, investors are not going to stay with them. So when you have an idea, validate an idea. So this is what I had to speak to you about. And thank you. Anything, questions, comments, suggestions? Feedback. यार सब एंटरप्रेन्योर नहीं बनना चाहते हो क्या? मतलब आई एम सरप्राइज्ड. देखो बैंकिंग में जॉब रहेगी नहीं. आई कैन टेल यू आइदर बी विद अ गूगल और अ फेसबुक और एन अमेजॉन और अ अलीबाबा. दे आर हियर टू स्टे बट वी डोंट नो. बोलो भैया, कम ऑन गाइस. से if you have any questions, any field, anything. Sir, India is developing, not about only India, the whole world is developing right now, but still we don't have the solution of terrorism. Terrorism. Yes, sir. That's a good point. Terrorism is not something that we can control. It's easier said than done. Of course, if we try, we all can control, but it is not something that's easy. So, see, there are few things will always be an exception to the rule. Terrorism does not grow on a soil. Terrorism does not grow in an air that you can control it. It's in people's mind. Jab tak wo intent change nahi hoga na, you will fail to change anything. A lot of your old age parents will defy, they will not be ready to use technology, they will not be ready to use a big basket or a grofers. Wo to kahenge main to mere kirana wale ke hi jaunga, wahi sahi deta hai, wahi karunga. You will not be able to change their mindset. So mindset change karna difficult hai, lekin jo usko accept nahi karega will be a problem. उनकी तो एज इज गॉन. इफ यू स्टॉप बिलीविंग इन देम, इफ यू स्टॉप बिलीविंग इन दैट, तुम्हारा एजुकेशन सिस्टम, आई एम टेलिंग यू दिस एजुकेशन सिस्टम दैट वी आर सिटिंग इन राइट नाउ, दिस इज गोइंग टू बी डिसरप्टेड. देर आर ऑनलाइन कोर्सेज, देर आर ऑनलाइन क्लासेस, एंड देर विल बी यूनिवर्सिटीज कंपाइलिंग दोज क्रेडिट्स एंड गिविंग यू अ डिग्री. सो इट विल बी अ कंप्लीट डिसरप्शन. इट विल बी अनबिलीवेबल. मतलब हम सोच भी नहीं सकते हैं. And I'm not talking of 50 years from now, I'm talking about 10 years from now. We will all see it in our, we will all witness it. So if you are done, thank you very much.